وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن خير الأمور عواصمها وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. محترم حضرات، ماں اور بہنوں، تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو ہم تمام کا خالق ہے، مالک ہے، اور خاص کر جمعہ کا یہ وقت، یہ جگہ بہت ہی مبارک ہے جہاں میری اور آپ کی دعائیں قبول ہوتی ہیں. اللہ کا یہ گھر ہے جس میں آپ اور ہم اللہ کے مہمان ہیں. اللہ تعالی ہم سب کی دعاؤں کو شرف قبولیت بخشے. اپنے لیے، عالم اسلام کے جتنے مسلمان پریشان ہیں سب کے لیے دعا کیجئے. اللہ تعالی سب کے حق میں ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے، آمین. محترم حضرات و خواتین، میں نے آپ کے سامنے سورۃ الکہف آیت نمبر 13 آپ کے سامنے میں نے تلاوت کی. آج جمعہ کا دن ہے، آپ نے بہت سارے احباب نے سورہ کہف ضرور پڑھا ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص سورہ کہف یا سورہ کہف کی ابتدائی 10 آیتیں پڑھ لیتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے دجال کے فتنے سے بچا لیتا ہے. ایک بڑا دجال ہے جو قیامت کے قریب آئے گا، اس کے بارے میں تو سب کو معلوم ہے، لیکن اس سے پہلے چھوٹے چھوٹے دجال آئیں گے جو آپ کے دین و ایمان پر ڈاکہ ڈالیں گے. آج کتنی ایسی تنظیمیں ہیں، کتنی ایسی جماعتیں ہیں، کتنے ایسے احباب ہیں جو سیکرٹ جماعتیں بنائی ہوئی ہیں، ان کے الگ الگ درسیں ہوتی ہیں بلڈنگوں پر، ادھر ادھر بیٹھ کر وہ نوجوانوں کو گمراہ کرتے ہیں، نوجوانوں میں تشدد پیدا کرتے ہیں، نوجوانوں کو سخت بناتے ہیں کہ ایسا کرنا ویسا کرنا. یہ سب دجال ہیں، یہ سب دجال ہیں جو آپ کے ایمان پر ڈاکہ ڈالنا چاہتے ہیں، آپ کو متشدد بنانا چاہتے ہیں، تشدد کے راستے پر لے جانا چاہتے ہیں، دہشت گردی کے راستے پر لے جانا چاہتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا. محترم حضرات و خواتین، یہ سورہ کہف کی آیت تھی جس میں اللہ تعالیٰ نے کہا نحن نقص علیک نبأهم بالحق. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ فرماتے ہیں کہ ہم قصہ بیان کرتے ہیں بہت بڑا سچائی کے ساتھ تمہارے سامنے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ فرما رہے ہیں انہم فتیا، کچھ نوجوانوں کی ایک جماعت تھی، وہ کتنے تھے اللہ بہتر جانتا ہے. آمنوا، جو ایمان لائے، انہم فتیۃ آمنوا بربہم، ان کے رب پر وہ ایمان لائے. وزدناہم ہدا، ہم نے ان کی ہدایت کو بڑھا دیا، ہم نے انہیں ہدایت دی. دوستو عزیزو، ماں اور بہنوں، ہدایت اصل چیز ہے جو ہم لوگ ہمیشہ نمازوں میں مانگتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم، یا اللہ ہم سب کو ہدایت دے، ہم سب کو ہدایت عطا فرما. ہدایت کی دعا ہم سب کرتے ہیں دن میں 5 مرتبہ، جب بھی سنت نفل نمازیں آپ پڑھتے ہیں اللہ تعالیٰ سے ہدایت مانگتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم. اللہ نے کہا وزدناہم ہدا، ہم نے ان کو ہدایت سے نوازا. اور پھر آگے کی آیت میں اللہ نے کہا
وَرَبَطْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ, اللہ تعالیٰ نے ان کے دل کو مضبوط کر دیا, یعنی جہاں وہ لوگ ایمان لائے تھے وہ بادشاہ ظالم تھا, وہ گاؤں چھوڑ کر وہ لوگ گاؤں سے باہر نکل گئے اور ایک غار میں پناہ لی جس کو ہم کہتے ہیں اصحاب کہف, غار والوں کا قصہ. تو وہ غار میں پناہ لی تو اللہ نے کہا وَرَبَطْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ, ان کے دل کو ہم نے مضبوط بنا دیا, جبکہ انہوں نے کہا کہ ہمارا رب اللہ, ربنا رب السماوات والارض, ہمارا رب زمین و آسمان کا رب ہے, ربنا رب السماوات والارض, لن ندعو من دونه الہا لقد قلنا اذا شططا, اللہ کے علاوہ کسی کو ہم رب نہیں بنائیں گے, اگر ہم نے ایسا کہا تو ہم نے بڑی غلطی کر. دوستو عزیزو, ماں اور بہنوں, جمعے کا یہ خطبہ ہے, جمعہ کا خطبہ بڑا مختصر ہوتا ہے. اس خطبے میں دو تین باتیں گہرائی کے ساتھ, اطمینان کے ساتھ مجھے آپ کو توجہ دلانی ہیں. خاص کر میری باتیں مسلم یوتھ سے ہیں, نوجوانوں سے ہیں, اس لیے کہ نوجوانی بہت بڑی چیز ہے. نوجوانی ایک طاقت ہوتی, ہماری عمر کا جب حصہ ہم دیکھتے ہیں. یہ سورہ کہف کی آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی, میں نے چاہا کہ ایک حدیث بھی آپ کو سناتا چلوں جو عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان اللہ لیعجب من الشاب لیست له صبوا, اللہ تعالیٰ اس نوجوان کو دیکھ کر بڑے خوش ہوتے ہیں جو اپنی زندگی میں بھٹکتا نہیں, ایسا نوجوان جس کی نوجوانی استقامت پر رہی, نمازوں کا پابند رہا, آنکھوں کی حفاظت کرتا رہا, زبان پر سچائی رہی اور ادھر ادھر بھٹکا نہیں, گناہوں میں ملوث نہیں ہوا, زبان میں صداقت رہی, حلال کمائی کی فکر رہی, ماں باپ کی خدمت کا جذبہ رہا, قوم کی ہمدردی کا جذبہ رہا, ایسا نوجوان جس پر اللہ تعجب کرتے ہیں, اس نوجوان کو دیکھ کر اللہ بھی خوش ہوتے ہیں. ان اللہ لیعجب, آپ میں سے کتنے خوش نصیب ہوں گے کہ آپ پسند نہیں کرتے کہ آپ ایسے نوجوان بنے جس کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ خوش ہو جائیں, اللہ تعالیٰ تعجب کریں, ایسے نوجوان. بہرکیف آج کے زمانے میں نوجوانوں کے لیے بہت سارے آئیڈیلز ہیں, بہت سارے نمونے ہیں, لوگ ان کو اپنا نمونہ بنانا چاہتے ہیں, ان کا لباس, ان کا طرز زندگی, ان کی بول چال, ان کا گفتار, ان کے کپڑے. اگر نوجوان ان لوگوں کو دیکھیں گے تو بھٹک جائیں گے, ان کے پھٹے پھٹے کپڑے, ان کے عجیب, اور وہ عورتوں جیسا لباس, عورتوں جیسا بال, اور ناک میں ایک اور کان میں پتہ نہیں کیسے کیسے نوجوان ہیں, اور بتا یہ ٹرینڈ ہے, ایسے ہم نوجوان رہنا چاہتے ہیں. یہ کون سا ٹرینڈ ہے کہ عورت مرد عورت بن جائے, ادھر جھمکا لگا لے, ادھر جھمکا لگا لے, اور اچھے اچھے کپڑے پھاڑ لے, ارے ادھر پھٹا ہوا ہے, ادھر پھٹا رہے. پہلے تو لگتا تھا کہ غریب پھٹے کپڑے پہنتے ہیں, اب تو لگنے لگا ہے کہ یہ لوگ پھٹے کپڑے پہنتے ہیں. ارے کون سا ظلم آپ پر ڈھا گیا ہے, کون سا ظلم آپ نے اپنے اوپر کر لیا ہے کہ اچھے خاصے کپڑے پھاڑ رہے ہو, عجیب بالوں کا انداز تو آہا کیا کہنے, سبحان اللہ, بال ادھر سے کٹے ہیں, ادھر سے کٹے ہیں, چوٹی ڈالنا ایک باقی ہے, وہ بھی تو ڈال لیتے ہیں, مرد لڑکے ہیں چوٹی بھی ڈال لیتے ہیں, لگتا نہیں کہ عورت ہے کہ مرد ہے, پیچھے سے دیکھے تو کوئی کنفیوز ہو جائے, پتہ نہیں چلا کہ عورت ہے کہ مرد ہے. سبحان اللہ, المتشبہون بالرجال, وہ عورتیں جو عورت مردوں کی مشابہت کرتی ہیں, ایسے لوگوں پر اللہ کی لعنت ہے. تو مردوں کا کیا کہنا جو عورتوں کی مشابہت اختیار کرے. دوستو عزیزو, ہم تو چاہتے ہیں کہ آپ وہ نوجوان بنے, ان اللہ لیعجب, اللہ تعالیٰ آپ کو دیکھ کر خوش ہو جائیں, آپ کی زندگی میں استقامت ہو, آپ کی زندگی میں ثبات قدمی ہو, گناہوں سے دوری ہو, آپ نیکی پر جمے رہیں, بھلے کتنی بڑے بے حیائی کا طوفان آ جائے, کیسے کیسے ٹرینڈ زمانے میں آ جائیں, لیکن آپ ایک اسلامی نوجوان بن کر رہیں. اسی لیے تو آپ کے لیے خوشخبری بیان کی گئی. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا سبعت ظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ منہم شاب نشأ فی عبادت اللہ, وہ سات آدمی جن کو اللہ تعالیٰ اپنے عرش کے سائے کے نیچے جگہ دیں گے,
उनमें शाब वो नौजवान होगा जिसकी नौजवानी अल्लाह की इबादत में गुजरी हो। बुढ़ापे में तो हर कोई मस्जिद को आता है, कमाल तो उस वक्त है जब मैं और हम, जब हमारा खून गर्म हो, हमारे वक्त गुजारने के लिए बहुत सारी चीज़ें हों, हम अल्लाह ताला की मस्जिद में आएँ, इबादत में आएँ। मैं बड़े फख्र के साथ कहता हूँ, मुझे बड़ी खुशी हुई है कि 100 से ज़ायद, लगभग 150, 165 बच्चे बच्चियाँ हमारे साथ समर कैम्प में रहे। आज आखिरी दिन हमारा समर कैम्प का था, तो गुज़श्ता 1 तारीख से आज तारीख तक ये आप ही की औलाद है। खुश नसीब है वो माँ बाप जिन्होंने अपने बच्चों को ऐसे पाला। मैंने कई समर कैंप देखे, लेकिन इस समर कैंप में एक ऐसी चीज़ खुशखुन खबर थी कि बच्चे गायब नहीं होते थे, बड़ी पाबंदी करते थे, तो पता चला कि उनको दिलचस्पी है, इस्लाम से दिलचस्पी है, इस्लामी तालीमात से दिलचस्पी है। खुश नसीब हैं वो माँ बाप जिनके ये बच्चे हैं, इनको संभालिए। ये नौजवानों की क़ियादत, ये नौजवानों को संभालना, उसके अकीदे की हिफाजत करना, ये हमारा सरमाया है। हमारे ख़जाने चले जाएं कोई बात नहीं है, हमारी ये नौजवान नस्ल अगर भटक जाती है तो ये सबसे बड़ा खसारा है, लॉस है उम्मत के लिए। हमने अपने बेटियों को इसलिए नहीं जना, हमने अपने बेटों को इसलिए नहीं जना कि वो किसी काफिरा के साथ, हमारी बेटी किसी काफिर मर्द के साथ नाचे, अपने पेट में उसका नुतफा लेकर रहे। हमारी बच्चियों को हमने इसलिए नहीं जना, ये हमारी बच्चे और बच्चियां हैं जिनकी हिफाजत की जिम्मेदारी आप पर है, आप पर है। कुल्लुकुम मसऊलुन, कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसऊलुन अन रईयते। अल्लाह ताला आपसे पूछेगा, हम रोते हैं, अपना सर पीटते हैं कि कौम मुर्तद हो रही है, बच्चियां बर्बाद हो रही हैं, किसे दोष देंगे? अरे आपका घर जल रहा है तो आपकी जिम्मेदारी है। आप ऐसी औलाद को लेकर जी रहे हैं जो आपके साथ बगावत कर रही है, आप उसे कंट्रोल नहीं कर सकते। जो तुम्हारे पेट की औलाद है उसे आप कंट्रोल नहीं कर सकते, तो क्या सारे कौम को हम कंट्रोल कर सकते हैं? हमारे कंट्रोल में नहीं। अपने घर की खबर लीजिए, आप मेहनत करते हैं, आप हलाल कमाई से अपना घर चलाते हैं, आपके घर वालों की खबर लेना, अपने बच्चों को कंट्रोल करना, ये आपकी जिम्मेदारी है। आपके बच्चे जो कपड़े पहनते हैं, आपके बच्चे जो खाना खाते हैं, वो आप ही का तो पैसा है। आपको हक है कि आप उनको कंट्रोल करें, उन पर पाबंदियां लगाएं कि वो क्या पढ़ें, क्या नहीं पढ़ें, क्या देखें, क्या नहीं देखें। ये सारी पाबंदी लगाने की जिम्मेदारी आपकी, अल्लाह ताला आपसे पूछेगा। दोस्तों अजीजों, माँ और बहनों, बातें बहुत हैं, चलिए हम बात करते थे कि उस नौजवान की जिसको अल्लाह ताला अपने अर्श के साए के नीचे जगह देंगे। ऐसा नौजवान नशा फी इबादतिल्लाह, जिसकी नौजवानी अल्लाह ताला की इबादत में गुजरी। दोस्तों अजीजों, हमारी ज़िंदगी का जो ये जो उम्र की जो कैद होती है, एक बचपना होता है, बचपना तो लाड़ प्यार में गुजर जाता है, माँ बाप लाड़ करते करते हम बड़े हो जाते हैं। जब 3-4 साल के हो जाते हैं तो पहले आता था कि कुछ बड़े होने के बाद स्कूल जाना पड़ता था, अब लोगों ने कहा कि वो आज़ादी भी छीन ली, अब बच्चों में डाल देते हैं। जब थोड़ा चलने के काबिल हुए तो कहा कि वो पता नहीं क्या क्या छोटे बच्चों की स्कूल उसमें डाल दिया, चलो वहाँ से हमारा बचपना ख़त्म हो गया। 14 साल तक तो कोई बात नहीं, 14 साल तक हमारा बचपना गुजरता है। उसके बाद फिर बुलुगत 15 साल तक, 15 साल से बुलुगत की इसमें ख़दम रखते हैं तो 40 साल तक का उम्र होती है, जवानी की उम्र होती है, जवानी की उम्र होती है, और 40 साल से 50 साल तक ये कहूलत की उम्र होती है। कहूल कहते हैं कि हम कमज़ोर हो जाते हैं, वीक हो जाते हैं 40 से 50 साल तक। अभी तो उससे पहले भी लोग कमज़ोर हो जाते हैं, पहले ज़माने में लोग थे जो प्योर खाते थे कुछ, ये थे आपका ज़माना तो और भी ये है। तो अल्लाह के नबी सल फरमाया, आमार उम्मती मा बैन सित्तीन इला सबईन। अल्लाह के नबी सल फरमाया कि मेरी उम्मत की जो उम्रें हैं वो 60 से 70 साल के बीच की। 70 साल क्रॉस करने वाले बहुत कम लोग, आपने देखा होगा कि 60-70 साल ही में चल चलाऊ का वक्त हमारा आ जाता है, अक्सर लोग उसी में चले जाते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत की उम्र
की जो लिमिट है वो 60 से 70 साल की उम्र। कुछ लोग 60 साल से पहले चले जाते हैं, कुछ लोग 70 साल के अंदर, 70 साल क्रॉस करने वाले बहुत कम हैं। तो ये जो उम्र है जवानी के बाद की जो उम्र है, यानी आप 15 साल से लेकर 50 साल तक की जो उम्र लगा लें, बहुत बड़ी उम्र अल्लाह ताला हमको देते हैं। इसी उम्र के ताल्लुक से अल्लाह तबारक व तआला आपको पूछेंगे कि ये क्या क्या चीज़ें हमने की हैं। तो इसीलिए इस हदीस में कहा गया कि अल्लाह तबारक व तआला वैसे नौजवान से खुश होते हैं जो अपनी नौजवानी में अल्लाह ताला को याद करता है। शाबुन नशा फी इबादतिल्लाह का माना क्या है कि वो नमाज का पाबंद भी बन जाता है, रोज़े की पाबंदी करता है, कुरान मजीद की तिलावत करता, ऐसा नौजवान अच्छे अखलाक का पाबंद होता है, वज़ा ख़ता का लिहाज रखता है। वज़ा ख़ता का मतलब है आप जो ड्रेस पहनते हैं उसमें भी आप एक मुसलमान रहें। अभी जो टी शर्ट आते हैं वो कितने छोटे से पीछे वाला हिस्सा सामने वाला हिस्सा दिखता है, ये एक मुसलमान का लिबास है। आप या तो फुल शर्ट पहने, पीछे वाला हिस्सा छुप जाए या सामने वाला हिस्सा भी छुप जाए, अजीब सा लगता है, बेहयाई का पैगाम मैसेज मिलता है। आप इतने मोटे ताज़े आदमी, इतना छोटा सा टी शर्ट, गरीब हैं फ़कीर हैं तो चलो हम चंदा करके आपके लिए अच्छा सा शर्ट दिला देते हैं, मिस्कीन हैं अरे पहनो ना, एक ज़रा लंबा ड्रेस पहनो, ज़रा सामने पीछे छुप जाए। ऐसी बेहयाई का ड्रेस पहनने बोलने में भी शर्म आता है। आदमी पहले तो फुल शर्ट पहनते थे, पीछे वाला ज़रा हिस्सा छुप जाता, अल्लाह अल्लाह। इसीलिए उलमा ने कहा कि वैसा लिबास पहनकर आप नमाज पढ़ेंगे तो नमाज नहीं हो, नमाज नहीं हो। आप किसी भी आलिम का फतवा दे लीजिए, मैं यहाँ खड़ा हूँ मेंबर पर, आप किसी भी आलिम, इसीलिए कुछ लोग एहतियात करते हैं कि वो तोप पहन के आ जाते हैं, एहतियात करते हैं कि तोप, आप तोप पहन, कम से कम ज़रा बड़ा सा शर्ट पहन लीजिए, बिल्कुल इतना सा नहीं, छोटा बड़ा सा शर्ट पहन लीजिए। आप एक मुस्लिम नौजवान, आपकी वज़ा ख़ता अच्छी होनी चाहिए, छोटा सा मुख्तसर लिबास। हम इतने मजबूर भी नहीं कि नमाज के लिए कम अज़ कम एक अच्छे से ड्रेस का इंतज़ाम कर सकें। वज़ा ख़ता में आप मुसलमान हों, और इसी तरह एक मुसलमान शाबुन नशा फी इबादतिल्लाह का माना यह हो कि वो मार धाड़ ना करे, लोगों से लड़ाई झगड़ा खून खराबा ऐसी चीज़ों में बोल ना जाए, गरीबों की मदद करता हो, इस्लाम का दाई हो, जो इस्लाम को उसने अपनाया हो उसकी तबलीग करता हो, और सबसे बड़ी चीज़ वो अपने अकीदे की हिफाजत करता हो। हमारा अकीदा सलफ़ सालिहीन का अकीदा है, अल्लाह अल्लाह। मैं सारे नौजवानों से कहता हूँ कि हम सलफ़ सालिहीन के अकीदे पर चलते हैं। आपको मालूम है अहले हदीफ़ के अकीदे की तबलीग के लिए उलमा ने कितनी कुर्बानियाँ दी। मस्जिदों में वो ज़ोर से आमीन कहते थे, रफ़ुल यदैन करते थे तो मस्जिदों से निकाल दिए जाते थे, वो तशहुद में उंगली हिलाते थे तो उंगलियाँ काट दी जाती थी, सही अकीदे की बात बोलते थे तो उनको मारा पीटा जाता था। उलमा ने कैसी कैसी कुर्बानियाँ दी तब जाकर हम अहले हदीफ हुए और ये सही अकीदा हमें मिला। शिरक से, बुत परस्ती से, कबर परस्ती से हम दूर रहे। हम आज हम देखते हैं कि ये कबर परस्ती, ये दरगाह, ये मुजावर, ये जो तावीज़ें, ये सारी चीज़ें खुराफात जो हम देखते हैं, यही अहले हदीस के अकीदे की बरकत है। लेकिन कितने बच्चे ऐसे हैं, ये जो बगल में मस्जिदें बनाई गई, मस्जिदें बनाने की ज़रूरत नहीं थी, हमने इसलिए बनाया कि एक ऐसी मस्जिद हमारी हो जहाँ अकीदे अहले हदीस के मुताबिक नमाज़ें पढ़ी जाएं। तो मैं सारे अहबाब से कहूँगा कि अपने आप को अगर आप जोड़ सकते हैं तो ऐसी टीम के साथ जोड़ें जो सही सहाबा और सुन्नत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारना चाहती, उनके साथ तरीक़े पर चलना चाहती हो, उनके अकीदे के मुताबिक चलना चाहती हो। हमारे पास तो हिस्सा नहीं, ये भी चलता, वो भी चलता, उनके साथ भी चलो, उनके साथ भी चलो, हमारे पास उन्हीं के साथ हम चलेंगे जो सही दीन पर चलते हो। किसी कबर परस के साथ हम चल नहीं सकते, किसी सूफी के साथ हम नहीं चल सकते, उसके अकीदे गंदे हैं, किसी सूफी के साथ हम नहीं चल सकते। ये लोग गलत कहते हैं जो कहते हैं सबके साथ लेके चलो, कैसा चलेंगे सबको साथ लेके, कैसे चलेंगे। शिया आप उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को गालियाँ देते हैं, क्या उनको साथ लेके चलेंगे,
क्या आप और हम अपनी माँ को गाली देने वाले के साथ चलेंगे? ऐसा नहीं होगा। सबको साथ लेके चलने वाली की बात गलत है। हम उसी को साथ चलते हैं जो अल्लाह के नबी के और सहाबा के दीन पर अमल करता हो, सही मुसलमान हो, जो सन जन्नत तक हमें ले जा सकता हो, उसी को साथ लेकर हम चलते हैं। दोस्तों अजीजों, माँ और बहनों, कुछ और बातें हमारे साथ हैं कि आजकल जो बातें हम सुनते हैं मुसलमानों में, इर्तिदाद की बातें हम सुनते हैं, और ये सिर्फ और सिर्फ बुनियादी वजह इसकी ये है कि दीन से दूरी का मामला है। मुस्लिम नौजवान, अभी तो छुट्टियां हैं, ये बच्चे हमारे साथ हैं, लेकिन जैसे ही छुट्टियां ख़त्म हो जाएंगी, इनके जुमे कॉलेजों में होंगे, स्कूल्स में इनके जुमे होंगे। कौन इनको दीन बताएगा? कौन इनको काफिर और मुसलमान का फ़र्क बताएगा? कितनी मुसलमान बच्चियाँ ऐसी हैं कि उसकी मोहब्बत की शिकार हो जाती हैं, ये भी नहीं जानती कि मैं जिस नौजवान के साथ जा रही हूँ कि मुसलमान है कि काफिर है, मुशरिक है, और उसकी कुर्बानी भी वो दे देती हैं, ईमान की कुर्बानी दे देती हैं। और यही चीज़ आज हम दुनिया में देखते हैं। तो सबसे अहम चीज़ जो हमने महसूस किया कि वो ये कि मुस्लिम नौजवानों को दीन से जोड़ा जाए, और एक चीज़ जो हम देखते हैं कि दीन और उलमा से अपने बच्चों को करीब रखें। सबसे पहला काम ये करते हैं कि उलमा के ताल्लुक से लोगों की दिलों में बहुत अदावत पैदा करते हैं। अरे आलिम लोग कुछ नहीं करते हैं, सारा काम ये ब्रदर्स जाहिल करते हैं। अल्लाह अल्लाह, उलमा की जिंदगियां दीन का इल्म हासिल करने में फना हो जाती है, वो जिंदगी भर दीन का इल्म हासिल करते हैं। ये उलमा हैं जिन्होंने आपके निकाह पढ़वाए हैं, ये वो उलमा हैं जो आप कल मर जाएंगे तो आपका जनाजा भी पढ़ाएंगे। अगर आप ये कहते हैं कि उलमा हमारे काम के नहीं, तो फिर आपका जनाजा कौन पढ़ाएगा जी? आपका निकाह कौन पढ़ाएगा जी? कौन आपके बच्चों को दीनी अकीद अकायद की बातें बनाएगा? अलीबाता आपके बच्चों को कौन पढ़ाएगा? उलमा की कदर करें, या अंबिया के मीरास हैं, अंबिया के मीरास। आज कोई जाहिल जिसने कुछ पढ़ा लिखा नहीं है, वो कहता है कि हम दीन के दाई हैं, हम दावत का काम करते हैं। अरे कभी तुम उलमा के साथ रहे हो? हाँ, आज जाहिलों की टोली बड़ी बड़ी बातें करती, जिनको ना अकीदे की किताब इन्होंने पढ़ी, ना इस्लाम के अरकान इनको याद हैं। हाँ, ना इस्लाम किसे कहते हैं, एहसान किसे कहते हैं, ईमान किसे कहते हैं, ये सारी चीज़ों, ईमान बिल्ला क्या होता है, फरिश्तों पर ईमान क्या होता है, नबी की सीरत क्या होती है, ये सारी बातें उन्हीं में, लेकिन कहते हैं कि हम बड़े जानने वाले हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दीन का इल्म सीख लो, लेकिन एक दिन ऐसा आएगा कि सारे उलमा दुनिया से ख़त्म हो जाएंगे और जाहिल बाकी रह जाएंगे। लोग जाहिलों से फतवा पूछेंगे और वो फतवा देंगे। वल्लू वल्लू, खुद भी गुमराह होंगे, लोगों को भी गुमराह करेंगे। तो मैं सारे बच्चों से कहता हूँ, नौजवान दोस्तों से कहता हूँ कि उलमा से अपना ताल्लुक बाकी रखो। उलमा का मतलब ये नहीं कि आप ये कहें कि किसके फॉलोअर्स ज़्यादा हैं, कौन सा चैनल सारे लोग देखते हैं, किसके सब्सक्राइबर ज़्यादा हैं, ये उलमा नहीं है। उलमा आप अपने उलमा से पूछें कि मुझे किसकी तकरीरें सुननी हैं, कौन सलफ सालहीन के उलमा हैं, कौन हक परस्त उलमा हैं, उनके बारे में मालूम करके आप, अगर ज़्यादा चैनल देखना ही है तो ये नाचने नाचने वालियाँ जो नंगी गाती हैं उनके चैनल के लोग ज़्यादा लोग देखते हैं। हाँ, हक वो नहीं है, हक ये है कि लोग हक कहें, अल्लाह के नबी की सही हदीस और अल्लाह के नबी सल्लम की लाई हुई सही शरीयत को पेश करें, इसका ख्याल रखें। इसी तरह अल्लाह दीन ने सारी चीज़ों को, अल्लाह के नबी सल्लम ने जज्बात को कंट्रोल करने की बात की। चलिए हम आपको बताते हैं, अब्दुल्लाह बिन अमर बिन आस रज़ी अल्लाह अन्हु अल्लाह के नबी सल्लम के पास आते हैं, आकर कहते हैं अल्लाह के नबी मैं एक दिन में पूरा कुरान ख़त्म कर दूँगा, मैं पढ़ना चाहता हूँ। अल्लाह के नबी सल्लम मैं कहने ऐसा मत करो। बोला अल्लाह के नबी सल्लम आप क्यों रोकते हैं, मैं नौजवान हूँ, ताकत है, मैं एक दिन में कुरान पढ़ना चाहता हूँ। अल्लाह के नबी सल्लम फरमाया कि नहीं, नहीं हो सकता, अब भले आप नौजवान हो, 10 दिन में कुरान ख़त्म कर सकते हो, बाद में नहीं, और मेरे पास ताकत है। बोला कि 7 दिन, उससे ज़्यादा नहीं। अल्लाह के नबी सल्लम ने नौजवानों के जज्बात को कंट्रोल किया। ये वो सहाबी हैं
जिनको कुरान पढ़ने पर कंट्रोल है, तो हमारे नौजवान कहाँ कहाँ अपना वक्त लगाना चाहते हैं, कैसे कैसे हमारे एक्टिविटीज़ हैं, कैसे कैसे हमारे नशातात हैं, नौजवानों की क्या क्या दिलचस्पियाँ हैं। उस नौजवान अब्दुल्लाह बिन अमर बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हु को देखो, जो एक दिन में कुरान पढ़ने की इजाज़त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ले रहे हैं। दोस्तों अज़ीज़ों, मेरे इस्लामी भाइयों, मेरे नौजवान साथियों, आज इस्लाम आपसे कहता है कि आप हकीकत में अपने आप को कंट्रोल में रखें, नेक लोगों की सोहबत में रखें, नेक जमातों के साथ शामिल हों। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लअअलमन्ना अक्वामन मिन उम्मती यातून यौमल क़ियामा बिहसनातिन कअम्थाली जिबाली तहामा। मैं जानता हूँ मेरी उम्मत में से बाज़ लोगों को जो कल क़ियामत के दिन ऐसे आएंगे तिहामा पहाड़ के बराबर उनके पास नेकियाँ होंगी, लेकिन उन नेकियों का कोई फ़ायदा नहीं होगा। सुभान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अल्लाह के नबी से पूछा, अल्लाह के नबी वो कौन लोग होंगे? बोला कि वो तो तुम्हारी ही तरह होंगे, खूब नेकियाँ करेंगे, लेकिन जब अपनी प्राइवेट लाइफ में जाएंगे तो अल्लाह की नाफरमानी करेंगे। आजकल का ज़माना, हर बच्चे के हाथ में स्मार्टफोन है, ये बच्चे स्क्रीन पर क्या देखते हैं माँ बाप को मालूम है? अरे आप अपनी ज़रूरत से कुछ देखना चाहें गूगल में जाएं, तो गूगल एक आप देखना चाहते हैं दस वो आपको बताता है जो आप देखना नहीं चाहते। जब हमारा ये हाल है बड़े लोगों का, तो बच्चों का क्या हाल रहेगा? बच्चे बच्चियाँ एक मरतबा अगर भटक जाएंगे तो क्या हाल उनका होगा? आप सोचिए, ऐसे हालत में कैसे आप अपने बच्चों को कंट्रोल करें? इसी का इस बात में हदीस में जिक्र है। आप ताज्जुब करेंगे, अल्लाह के नबी सल्लम, हम क्यों कहते हैं कोई भी बात आती है तो लोग अरे बच्चे हैं करेंगे, नौजवान हैं, लोग ऐसे बोलते नहीं। कहाँ तक रोकेंगे हम नौजवानों को? नौजवानी दीवानी होती, अरे किसने कहा दीवानी होती? सहाबा इकराम की नौजवानी तो दीवानी नहीं थी, वो कंट्रोल में थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नौजवानों को कंट्रोल करना आपकी जिम्मेदारी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का एक वाकया मैं आपको सुनाता हूँ, सुनिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी बीवी उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर जाते हैं, वहाँ देखा कि एक आदमी, बहुत सारे लोग हैं, रिश्तेदार हैं, जाने माने लोग बाहर बैठे, उसमें से एक आदमी बैठा हुआ है, वो कहता है कि कल ताइफ हम लोग जाएंगे, ताइफ मुसलमानों का फतह करना था, वहाँ जाएंगे तो वहाँ इब्ने गैलान की बेटी है, उस बेटी को क़ैद करना, वो बड़ी खूबसूरत है। ऐसी बातें उसने कही, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नोट किया, बोला अच्छा ये शहवत की बातें करता है। बोला पहले उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से कहा कि आइंदा से यहाँ दाखिल, आइंदा से यहाँ ना आए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नोटिफाई किया, बोला कि आइंदा से ऐसा आदमी जो शहवत की बातें करता हो, यूथ को गुमराह करना चाहता हो, ऐसा आदमी मुआशरे में ना आए, ऐसे आदमी से मेल मिलाप न रखा जाए। देखा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे किया। वैसे ही आपके जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ तक कहा कि अगर दज्जाल आ जाए उससे दूर रहो, कि ऐसा ना हो कि वो तुम्हें फितने में डाल दे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और एक सहाबी अब्दुल्लाह बिन अम्र बिन आस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को देखा कि उन्होंने एक शर्ट पहना हुआ है, एकदम रेड कलर का शर्ट, उसमें थोड़ा मिक्स हो तो बात अलग है, रेड कलर का शर्ट। अल्लाह के नबी सब पूछा, अच्छा कि ये शर्ट तुमने कहाँ पहना है, किसने पहनने को कहा है, किसने तुम्हें परमिशन दी है पहनने की? बोला चा करो अल्लाह के रसूल, धो लूँ अच्छी तरह फिर पहनूँ? बोला कि नहीं, जला दो उसको। देखा आपने कितने रिस्ट्रिक्शंस हैं बोलने पर, पहनने पर, अखलाक पर। अल्लाह के नबी ने इस नौजवान नस्ल को ऐसे ही छोड़ नहीं दिया, भाई जो चाहे करो, जिससे चाहे मिलो, जैसे चाहे करो। फिर हम रोते रहें कि उम्मत के नौजवान ऐसे हो गए वैसे हो गए, तो ये सारी पाबंदियां हैं। मुझे उम्मीद है कि मेरे अनमोल हीरे ये नौजवान, ये मुस्लिम नौजवान इसका ख्याल रखेंगे। सारी उम्मत, आज की जो हमारी ज़बू हाली है, ये अमानत आपके हाथों में है। नौजवान की ताकत बड़ी उम्दा होती है। चलो ऐसा सोच लेते हैं कि मैंने आपके सामने बोल दिया, आपने सुन भी लिया,
सर धन दिया, यहां तक किस्सा खत्म हो गया? नहीं, यहां तक किस्सा खत्म नहीं हुआ। अल्लाह ताला कल हशर में आपसे पूछेगा, शबाब इमा बला, तुम्हारी जवानी कैसे गुजरी? अल्लाह ताला कल हशर, मैंने जो आपसे यहां बातें कही इसका जवाब आपको हशर में देना होगा। अन उम्र ही फीमा अफना, तुम्हारी उम्र कहां फना हुई, तुम्हारी नौजवानी कहां गुजरी, कैसे गुजारी तुमने, ये सारी बातों का हवाला आपको वहां देना होगा। अल्लाह अल्लाह, फिर एक बार मैं सारे नौजवानों से कहता हूं कि अपना हिस्ट्री क्लियर रखें, अपनी जिंदगी के जो मकासद हैं उसे क्लियर रखें, गलत लोगों के साथ, गलत टीमों के साथ, गलत नौजवानों के साथ, गलत दोस्त अहबाब के साथ बैठने से परहेज करें, ताकि आप एक अच्छे फ्यूचर आपका बन सके, एक अच्छा मुस्तकबिल आपको आ सके, कौम आप पर फख्र कर सके कि आप मुस्लिम नौजवान हैं। अल्लाह ताला सारे मुस्लिम नौजवानों की हिफाजत फरमाए, अल्लाह ताला जितने मुसलमान मर्द औरतें हैं अल्लाह ताला सबकी हिफाजत फरमाए, अल्लाह जितने मुसलमान दुनिया आलम इस्लाम के हैं सबको अपने दामन रहमत में रखे, अल्लाह सबको आफियत अता फरमाए। या अल्लाह जितने परेशान हैं मजबूर हैं सबकी परेशानियों को दूर फरमा, या अल्लाह जितने मुसलमान दुनिया से जा चुके हैं उनकी मगफिरत फरमा, या अल्लाह उनके खबरों को मुँह से भर दे, या अल्लाह आलम इस्लाम में जहाँ जहाँ मुसलमान परेशान हैं काफिरों के जालिमों के निशाने पर हैं, या अल्लाह उन तमाम की हिफाजत फरमा, या अल्लाह मुसलमानों की जानों मालों इज्जतों इस्मतों की हिफाजत फरमा, या अल्लाह वो बच्चे जो इम्तहान में पास हुए हैं या अल्लाह उनके लिए अच्छे अच्छे नौकरियाँ अता फरमा, अल्लाह मुसलमान बच्चों के लिए अच्छे अच्छे जोड़े नसीब फरमा, या अल्लाह जो मुसलमान कर्जदार हैं उनके कर्जों की अदायगी का जरिया फरमा दे, या अल्लाह तमाम मुसलमानों की खुशहाते रिस्क अता फरमा, तेरे रहमत के खजानों से उनकी झोलियाँ भर दे। आमीन सदक अल्लाह।